अच्छा दोस्तों, ये एक मेरा प्रोडक्ट है, कृष्णा पावर इजी मूवेबल वॉशिंग मशीन। इसका प्राइस है 2999 रुपये और ये 250 वोल्ट का वोल्टेज है। इसका जो पावर है 350 वाट की इसकी मोटर है। और ये आप अपने घर में नॉर्मल कपड़े धुलाई कर सकते हैं। इससे नॉर्मल तरीके से आप अपने घर की बाल्टी में इसको सेट करो। और इसमें एक लेवल दिया है पानी का, ये जो आपको दिखाई दे रहा हो, ये वाटर लेवल है इसका पानी का। और इस हिसाब से इसमें आप वॉशिंग पाउडर डालो। जैसे ये वॉशिंग पाउडर डाला मैंने, और उसके बाद यहाँ इसका स्विच है। और सबसे मेन बात, इसको लॉक करने के लिए ये इसके लॉक लगे हुए हैं। इसको ये बकेट में लॉक हो जाता है इससे। और फिर ये इसमें डालने के बाद इसको ऑन कर दो। जब ये ऑन हो जाए उसके बाद फिर आप इसमें कपड़े डालना स्टार्ट कर दो। जैसे आप देख रहे हैं, ये देखो आप, और ये देखो ये कपड़े वॉश हो रहे हैं। आप अपने घर की वॉशिंग मशीन में ये मतलब नॉर्मल तरीके से आप इसको वॉश कर सकते हैं बाथरूम में रखकर। और इससे 5 मिनट आप इसको नॉन स्टॉप चलाइए और ये 2 से 3 से 4 कपड़े आराम से वॉश कर देता है एक बार में। बहुत ही अच्छा और बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है। आप इसे यूज़ करो एक बार तो आपको पता चलेगा। और जैसे ही 5 मिनट चलने के बाद आप इसको बंद करके इसका पानी निकाल के आप इसके कपड़ों को अलग कर सकते हो। देखो बहुत अच्छी तरह से वॉश हो रहा है, आप देख भी रहे हैं। आप इसमें और भी कपड़े डाल सकते हैं अभी, लेकिन मेरे पास इतना ही कपड़े गंदे थे तो मैंने वही डाले हैं। आप इसमें और 1-2 कपड़े डाल सकते हैं। ये 3 से 4 कपड़े आराम से एक बार और वॉश कर रहा है बकेट के हिसाब से, जो इसकी पावर है। आप देख रहे हैं कितना अच्छी तरह से वॉश कर रहा है ये। और ऐसा नहीं है कि ऐसे घुमाता ही है, ये महल को भी निकालता है। आपने देखा होगा, देखो झाग थोड़े काले काले होते जा रहे हैं, इसको उसकी गंदगी है वो निकल रही है।